हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ आप सब ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ हाजिर हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि हमारा सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।